Acha, so yesterday, if you remember, we were working on some functions, some logical functions, like count if, average if, sum if, and also there are other variations when they have an s at the end. That was count ifs, sum ifs, and average ifs, right? So कल हमने वो functions देखे थे, and then we also looked at in a bit more detail कि जो उसमें कंडीशंस होती हैं उसमें किस तरह से यू कैन यूज डिफरेंट थिंग्स. फॉर एग्जांपल जो आपने किसी सेल को रेफर करके और साथ लेस देन और इक्वल टू का साइन यूज करना हो तो उसका सिंटैक्स क्या होता है. सिमिलरली इफ यू हैव टू मैच सम सॉर्ट ऑफ टेक्स्ट तो उसमें आप वाइल्ड कार्ड कैरेक्टर्स किस तरह से यूज कर सकते हैं, लाइक एन एस्टेरिक एंड अ क्वेश्चन मार्क, राइट. So we did that in quite some detail, right? So that basically ends our discussion on logical functions. हमने logical functions तो mainly cover करने थे, वो हमने cover कर लिए until yesterday, right? Now today we're going to start with something that is called lookup functions. ठीक है, so these are used very often in Excel. So you'll find yourself using these whenever you have some sort of tabular data in Excel. तो आप ये काफी commonly use करेंगे once you have learned how to use it. So I'm going to start with a simple example, and then in future when we're actually working with some tabular data, it'll become natural to you how you can basically get information into a particular table from another table using VLOOKUP functions without using any kind of manual work as such. Acha, so before we start, what I'm going to do is I'm going to show you an example. I am expecting that all of you are able to see my screen. This is a file that I have opened at session 5 before. So you don't need to download a new file for this for now. Remember, session 4 के अंदर you had some two extra sheets at the end. जो हम कल फाइल यूज कर रहे थे, उसमें you'll have two other tabs, two other sheets. एक वी लुकअप के नाम से होगी और एक कमीशंस एग्जांपल के नाम से होगी. ठीक है, वी गोइंग टू बी यूजिंग दोस सेम शीट्स फॉर व्हाटएवर वी आर डूइंग टुडे. ठीक है, सो यू कैन यूज द सेम फाइल, आप उसी उसी को यूज कर लें जिस पे आप कल काम कर रहे थे, और उसकी लास्ट टू शीट्स जो हैं वो देख लें. ओके, सो लेट मी स्टार्ट विद गिविंग यू सम सॉर्ट ऑफ बैकग्राउंड that shows you one example where this VLOOKUP function that I'm talking about is going to be useful. So let's say you are sitting at Hafiz Center, Lahore, mein, and you have a shop, you have a computer shop, and there are some products that you sell in that shop. So some of the products that you have are a television, a laptop, a tablet, keyboard. So you have four products that you are considering right now, or jo aapke paas is waqt stock mein. Theek hai? Now what you have is aapke paas ek table bana hua hai, that's by the name stock, and in that table you have stored some information. ठीक है, इस टेबल के अंदर आपने इंफॉर्मेशन स्टोर किया हुई है फॉर एवरी प्रोडक्ट दैट यू हैव. सो इन दिस केस यू हैव फोर प्रोडक्ट्स, तो आपके पास फोर रोज आ रही है यहाँ पे. ठीक है, और कॉलम्स के अंदर, सो दैट्स द फर्स्ट कॉलम, सेकंड कॉलम, थर्ड कॉलम, फोर्थ कॉलम, आपके पास हर कॉलम के अंदर उस प्रोडक्ट से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन है. सो फॉर एग्जाम्पल इन द फर्स्ट रो हियर आपके पास चार कॉलम्स हैं. द फर्स्ट वन इज प्रोडक्ट कोड,
सो जो भी प्रोडक्ट है उसको आपने कोड असाइन किया हुआ. फॉर एग्जाम्पल टेलीविजन को आपने टीवी कोड असाइन किया हुआ, ठीक है. लैपटॉप को इट्स LT, टैबलेट के लिए वी हैव TL, कीबोर्ड के लिए वी हैव KB. आपने हर प्रोडक्ट को एक कोड असाइन किया हुआ. एंड देन एवरी प्रोडक्ट हैज सम प्राइस. सो फॉर सिंपलिसिटी फॉर नाउ वी आर जस्ट अज्यूमिंग दैट वी आर सेलिंग जस्ट वन type of television, only one brand and only one specification of that brand. Aapke paas sirf ek model hai, ek specific model hai us brand ka, jiski ye price hai, that's $150. Of course, you could list down in the same table, aapke paas jitni bhi different types of products hai. So for example, aapke paas, let's say television ki 40 different types hai, 50 different types hai of different brands and different models. You could have all of that information stored in this table. Okay? But for simplicity, what I've done is, it's a small table that you exactly nazar aa raha ho ki kya kya hum cheez kar rahe hain. Okay? Of course, every function that we are using here is going to work just as well for if we had larger data as well. Okay? So for every product, we are assuming we have only one kind of model. और उसकी ये प्राइस है. सो प्राइस इज व्हाट यू आर चार्जिंग योर कस्टमर्स. सो आपकी शॉप है फ्री सेंटर के ऊपर, आपके पास के कस्टमर खरीदने आएगा, उसको जो आप प्राइस चार्ज करेंगे जितने का आप उसको बेचेंगे, दैट्स योर प्राइस. एंड कॉस्ट इज व्हाट इट कॉस्ट यू टू गेट दैट फ्रॉम सम डिस्ट्रीब्यूटर. फॉर एग्जाम्पल आपने वो जो टेलीविजन खरीदा था वो आपको कितने का जो है आपने कितने का खरीदा था, इंक्लूडिंग एनी काइंड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट एटसेट्रा. ठीक है, सो दिस इज व्हाट कॉस्ट मींस. नाउ यू हैव अनदर टेबल दैट्स बाय द नेम ऑर्डर्स. ठीक है, अब इस ऑर्डर में क्या होता है, एवरी टाइम यू गेट सम सॉर्ट ऑफ एन ऑर्डर आप यहाँ पे एक रो एड कर देते हैं. ठीक है, यू एड अ रो every time you get some order. And so for example, customer comes to you, so let's say you have a big shop, there a lot of your customers are, let's say, some companies that buy in bulk from you. So you know, some you would not expect individual customers to be buying 125 laptops generally, but companies can do it. So if there are some big companies that are buying some laptops for their employees, this could be a reasonable number for a big company. Ek order unhone place kiya for 125 laptops, right? Now when they place their order, aapne usko us order ko is table ke andar add kar diya. ठीक है. नाउ जनरली व्हाट यू वांट इज कि जब आप कोई चीज एंटर करते हैं यहाँ पे इन दिस ऑर्डर टेबल, यू वांट टू टाइप इन एज लिटिल इंफॉर्मेशन एज पॉसिबल. ठीक है, सो इसके अंदर आप क्या करना चाहेंगे, आप so one way would be कि आप लिखें यहाँ पे, अच्छा कोड इसका LT है, because आपने इसकी receipt भी generate करनी, right? तो उस receipt के अंदर you need all of these other columns as well. For example, receipt के अंदर you need the name of the product there as well, you need the price of the product there as well, you also need the total price of the product based on the quantity and price. तो आपको ये सब चीजें include करनी है. So one way of doing this would be कि आप, अच्छा आप यहाँ पे देखें LT लिखा हुआ है, आप देखें LT किसका कोड है. इनफैक्ट चले उसने लैपटॉप ऑर्डर किया तो आप क्या करें, यहाँ पे आप LT कोड लिखें, क्वांटिटी आप लिखें उसने 125 ऑर्डर किया है, फिर नेम में आप लिखें लैपटॉप, या प्राइस में लिखें कि अच्छा लैपटॉप की प्राइस क्या है, लैपटॉप की प्राइस इज 185, तो आप यहाँ पे प्राइस लिखें 185. देन टोटल प्राइस के लिए यू कुड अप्लाई दैट फॉर्मूला ऑफ क्वांटिटी मल्टीप्लाइड बाय प्राइस एंड यू कुड गेट दैट टोटल प्राइस. दिस वुड बी वन वे ऑफ डूइंग दिस, राइट, कि आप ये सारी इंफॉर्मेशन खुद से टाइप इन करें. बट जनरली व्हाट यू डू इज
You type in as little information as possible in order to reduce the chances for any kind of human error. So what that means is, अगर आपको पता चल गया, अगर आपने यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल टाइप इन कर दिया कि जो प्रोडक्ट का कोड है दैट इज LT, अब आपके सिस्टम को खुद ही पता चल जाना चाहिए कि अच्छा कोड LT है, तो इसके अंदर टेबल के अंदर देखें अगर कोड LT है तो इट्स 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 ऑब्वियस दैट द प्रोडक्ट नेम इज लैपटॉप, तो आपको वो दोबारा से टाइप करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए. एंड सिमिलरली इफ द प्रोडक्ट कोड इज LT, इट्स क्लियर दैट द प्राइस इज $185. तो ये प्राइस भी यहाँ से उस टेबल से किसी तरह से यहाँ पर आ जानी चाहिए ऑटोमेटिकली. ठीक है, प्राइस के लिए तो ऑफकोर्स यू कैन यूज दैट फॉर्मूला जो जो हमने यहाँ पे टाइप किया वो आप वैसे भी टाइप कर सकते. ठीक है, तो एसेंशियली व्हाट यू वांट इज जब भी आपके पास कोई ऑर्डर आए ऑल यू शुड हैव टू डू इज टू ऐड क्वांटिटी, बिकॉज़ क्वांटिटी तो ऑफ कोर्स आपको कस्टमर ने बतानी है, वो तो आपको एक दफा इनपुट करनी पड़ेगी. ठीक है, एंड देन आप प्रोडक्ट का जो भी हो उसका आप कोड सिर्फ लगता है यहाँ पे और उस कोड को यूज करके ऑल दी अदर रिलेटेड इंफॉर्मेशन शुड बी पॉपुलेटेड देयर ऑटोमेटिकली. ठीक है, अब इसमें अभी तो सिर्फ मिनिमल इन्फॉर्मेशन है प्राइस की, प्रोडक्ट नेम की, बट देयर कुड बी एडिशनल इन्फॉर्मेशन एज वेल. हर प्रोडक्ट के यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल अब यहाँ पे लिखा हो सकता है कि अच्छा इसकी वारंटी कितनी है, तो वारंटी भी यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ जाए. सो आप जितनी भी इससे रिलेटेड चीजें हैं वो आप ऑटोमेटिकली इस टेबल के अंदर आ जानी चाहिए जस्ट बेस्ड ऑन दिस कोड. ठीक है, सो दैट्स व्हाट वी आर गोइंग टू डू. These are called lookup functions, जो जो जिनको यूज करके हम ये इंफॉर्मेशन इस तरह से यहाँ पे यूज करेंगे. एंड द पर्पस इज कि आपके पास एक टेबल के अंदर आपने इंफॉर्मेशन लेकर आनी है एक्सट्रैक्ट करके फ्रॉम अनदर टेबल. दैट्स व्हाट द पर्पस ऑफ लुकअप फंक्शन इज. ठीक है, लुकअप फंक्शन इज कि आपने इस टेबल के अंदर इंफॉर्मेशन आपको चाहिए फ्रॉम अनदर टेबल, तो वो आप कैसे लेकर आ सकते हैं बेस्ड ऑन सम कंडीशन कि अच्छा यहाँ पे LT लिखा हुआ है तो वहां पे जाके आप देखो कि LT के अगेंस्ट इसका प्रोडक्ट नेम क्या है और प्राइस क्या है, और यहाँ पे नेम और प्राइस उसके अकॉर्डिंगली मुझे रिटर्न कर दो. दैट्स व्हाट यू वांट. ठीक है, लेट मी नो इफ यू आर कंफ्यूज्ड एट एनी पॉइंट. यू कैन टाइप इन द चैट बॉक्स, यू कैन ऑल्सो Just unmute yourself and ask if you are concerned about anything. I hope it's clear what the purpose is. Okay, so now that's what we're going to be looking at. कि हम ये किस तरह से achieve कर सकते हैं without having to do this manually. Okay, now इस चीज को करने के लिए ना एक और table से information यहाँ पर लेकर आने के लिए there's something that the function that we generally use that's called VLOOKUP. So I start with the equal sign and have this function VLOOKUP. ठीक है, now when you open this bracket you will see some inputs here. So you have 1 2 3 4, you have four inputs here, four arguments of this function. And all of these arguments have different meanings. So सबसे पहले आपके पास एक argument है that's called lookup value. Then you have table array, then you have column index number, then you have range lookup. So I'm going to explain each of these one by one. But before that, let me repeat. What exactly we want to achieve here? यहाँ पे मुझे name automatically populate करना है. तो अगर मैं logically सोचूं उसका तरीका क्या होना चाहिए, तो तरीका ये होना चाहिए मैं यहाँ पे देखूं अच्छा name चाहिए किसका, इस product code का. तो करना ये है basically आपके function को, ये function को देखना है कि अच्छा ये code उठाना है उसने LT, उसने जाना है दूसरे table के अंदर. राइट, इस टेबल के अंदर जाना है, इस टेबल के अंदर उसने जाके देखना है कि अच्छा LT कहां पर आ रहा है.
वो जाके देखेगा उसको यहाँ पे एलटी मिल जाएगा, राइट। अब एलटी के अगेंस्ट वो देखेगा यहाँ पे प्रोडक्ट नेम क्या है, प्रोडक्ट नेम को उठा के यहाँ पे नेम की जगह डाल देगा। सिमिलरली उस एलटी के अगेंस्ट वो देखेगा आपकी प्राइस क्या है, उस प्राइस को उठा के यहाँ पे प्राइस में डाल देगा। दैट्स व्हाट यू वांट टू अचीव, राइट। सो लेट्स सी हाउ वी कैन डू दिस यूजिंग दिस फंक्शन। नाउ इट हैज डिफरेंट आर्गुमेंट्स। द फर्स्ट आर्गुमेंट इज लुकअप वैल्यू। अच्छा, सबसे पहले as we've been doing before, let's look at what the description of this function is. देखें आपको ये नजर आ रहे हैं, इनफैक्ट हम वो देख ले, वो कर लेते हैं, एफ एक्स प्रेस करके यू कैन गो टू अ डिटेल डिस्क्रिप्शन। यहाँ पे भी लुकअप स्टार्ट करके एफ एक्स पर क्लिक करता हूँ, ये मेरे पास आ गया, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले दिस इज व्हाट द फंक्शन डज। फंक्शन की डिस्क्रिप्शन है, इट लुक्स फॉर अ वैल्यू इन द लेफ्ट मोस्ट कॉलम ऑफ अ टेबल एंड देन रिटर्न्स अ वैल्यू इन द सेम रो फ्रॉम अ कॉलम यू स्पेसिफाई। बाय डिफॉल्ट द टेबल मस्ट बी सॉर्टेड इन एन असेंडिंग ऑर्डर। अच्छा, सो मे बी इट्स अ बिट वर्डी राइट नाउ, but I'm going to explain it to you step by step, तो आपको समझ आ जाएगी। But let's look at this first argument's description. First argument is lookup value. ये आपका first argument है यहाँ, ठीक है, lookup value. इसका मतलब क्या है? It's the value to be found in the first column of the table. It can be a value, यानी कि जो आप खुद से लिख सकते हैं, आप रेफरेंस दे सकते हैं, या आपको टेक्स्ट स्ट्रिंग दे सकते हैं, यानी कि आप इनवर्टेड कॉमास के अंदर भी टेक्स्ट भी इनपुट कर सकते हैं। अच्छा, तो दैट्स द फर्स्ट आर्गुमेंट, लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू का मतलब ये है कि आपको दूसरे टेबल के अंदर जाके कौन सी वैल्यू सर्च करनी है, राइट। अब देखिए दोनों टेबल्स के अंदर कनेक्शन क्या है, That's this product code. आप product code को use करके आप बाकी information extract कर सकते हैं। इस table के अंदर भी you have a product code, you also have a product code in the other table there. ठीक है? तो lookup value का क्या मतलब है कि आपको इस table से कौन सी value उठानी है जिसकी basis पर आपने बाकी values extract करनी है from the other table. So lookup value का मतलब यहाँ पे क्या होगा? This cell here. कि LT को उसने जाना है और जाके सर्च करना है इन द अदर टेबल। सो दैट्स द लुकअप वैल्यू, क्या चीज आपको दूसरे टेबल में जाके सर्च करनी है। सेकंड आर्गुमेंट इज टेबल अरे, ठीक है, द सेकंड आर्गुमेंट इज टेबल अरे। टेबल अरे में जो दूसरा टेबल है जहां से आपने इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करनी है वो आप इनपुट करेंगे। So, आप ये पूरा टेबल सेलेक्ट कर लेंगे लाइक दिस, ठीक है, और ये आप यहां, ये आपका सेकंड आर्गुमेंट हो जाएगा, ठीक है। नाउ यू गोइंग टू फिक्स दिस टेबल एज वेल, क्योंकि ताकि आप नीचे जब ड्रैग करें वो टेबल भी नीचे मूव ना करता जाए, वो टेबल फिक्स हो जाए। तो फिक्स करने के लिए हमने F4 प्रेस कर दिया एंड दिस टेबल इज फिक्स्ड नाउ, इट्स नॉट गोइंग टू मूव व्हेन वी ड्रैग दिस फॉर्मूला बिलो। ओके, सो दैट्स सेकंड आर्गुमेंट। Okay. Now the third argument is column index number. Column index number का मतलब ये है कि यहाँ पे देखिए आपको क्या चीज चाहिए? आपको name चाहिए, product का name चाहिए। अब आपने बताना है कि वो जो table आपने उसको input दिया है, उस table के अंदर कौन से column से जाके आपने value उठानी है। So LT तो उसने आके search किए यहाँ पे, लेकिन इस टेबल के अंदर से आपने वैल्यू कौन से कॉलम से उठानी है, क्योंकि ये प्रोडक्ट नेम चाहिए आपको, तो आपको सेकंड कॉलम से उठानी है। सो दिस वाज द फर्स्ट कॉलम, सेकंड कॉलम, थर्ड कॉलम, फोर्थ कॉलम। आपको नेम चाहिए तो आप क्या करेंगे, आप कहेंगे आपको सेकंड कॉलम से वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर में क्या कर सकते हैं, यू कैन टाइप इन टू देयर। कॉलम इंडेक्स नंबर की जगह आप क्या लिखेंगे, आप टू लिख सकते, कि आपको सेकंड कॉलम से इंफॉर्मेशन चाहिए, ठीक है। अच्छा, नाउ द लास्ट आर्गुमेंट इज रेंज लुकअप।
इसका मतलब ये होता है इस आर्गुमेंट में, इस आर्गुमेंट की बेसिकली ना टू पॉसिबल वैल्यूज, यू कैन आइदर हैव ट्रू हियर, सॉरी, यू कैन आइदर हैव ट्रू हियर, ट्रू का मतलब होता है अप्रोक्सीमेट मैच, और यू कैन हैव फॉल्स, और यू कैन हैव फॉल्स हियर, और फॉल्स का मतलब होता है एग्जैक्ट मैच इन दिस केस. ठीक है, दो पॉसिबल वैल्यूज हैं ऑफ दिस लास्ट आर्गुमेंट, इट कैन आइदर बी ट्रू और इट कैन बी फॉल्स. जनरली स्पीकिंग, वेन एवर यू आर एक्सट्रैक्टिंग इंफॉर्मेशन लाइक दिस, यू ऑलवेज आर गोइंग टू बी यूजिंग दिस एग्जैक्ट मैच. आप इन ऑलमोस्ट एवरी केस आप ये फॉल्स यहाँ पे यूज करेंगे, बिकॉज आपको जनरली क्या होता है, एग्जैक्ट मैच चाहिए होता है. फॉर एग्जाम्पल, आप यहाँ पे एल टी आपने सर्च करना है दूसरे टेबल में जाके, आपको अगर एग्जैक्ट एल टी मिलेगा कहीं पर, तो आप वही जो है उसी की बेसिस पर आप बाकी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करना चाहेंगे. तो जनरली यू नीड टू यूज एग्जैक्ट मैच. जो ट्रू वाला केस है, अप्रोक्सीमेट मैच वाला, वो एक स्पेसिफिक तरह से वैसे इम्प्लीमेंट हुआ हुआ है वी लुकअप में. इट माइट नॉट डू what you intuitively might understand कि approximate match का क्या मतलब होना चाहिए. इसमें थोड़ा सा differently जो है वो implement हुआ है इस function के अंदर. So इस case के अंदर आप true नहीं use करते. मैं आपको true का एक जो है use बताऊंगा. You will see that in the commission's table, the commission's example in the next sheet, hopefully today as well. लेकिन इन दिस केस जहां पे आपको एक टेबल से एक्सट्रैक्ट करनी है कुछ इंफॉर्मेशन और दूसरे टेबल के अंदर लेके जानी है, यू आर ऑलवेज गोइंग टू यूज फॉल्स एज द फोर्थ आर्गुमेंट. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट्स व्हाई आई एम एम्फसाइजिंग ऑन दिस. अ लॉट ऑफ टाइम्स व्हाट हैपेंस हियर इज, आप अगर यहाँ पे ट्रू यूज कर दें या अगर इस आर्गुमेंट को छोड़ दें, फॉर एग्जाम्पल लास्ट आर्गुमेंट, बिकॉज यू सी इसके अराउंड स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं. स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब ये है कि आप आर्गुमेंट, दिस आर्गुमेंट इज ऑप्शनल, इसके बगैर भी योर फॉर्मूला इज गोइंग टू वर्क. लेकिन अगर आप इस लास्ट आर्गुमेंट को छोड़ देंगे, इफ यू डू नॉट पुट एनी वैल्यू देयर, इसका डिफॉल्ट जो होता है ना, इसका डिफॉल्ट ट्रू होता है. सो अगर आप वैल्यू नहीं इनपुट करेंगे, इट्स गोइंग टू अंडरस्टैंड इट लाइक दिस, इसका ट्रू, इसमें ट्रू लिखा हुआ है यहाँ पे. That's the default. अगर आप यहाँ पे कोई value input नहीं करेंगे, और true के case में, that means it's approximate match. और and a lot of times what happens is कि people just leave this last argument. और फिर जब उसके results उनको मिलते हैं, they are not really what they would have expected. ठीक है, मैं आपको बताऊँगा अभी वो true दिखा के भी कि उसके results अजीब से आएंगे. Okay, for now, let me just use false here and show you, okay, how it works, how this formula works, right? So you have four arguments. The first argument was lookup value. The second argument was the table array. The third argument was ki aapko us table mein se kaun se column se information uthani hai. The last argument is whether you want an approximate match or an exact match. And I said, in most cases, you're going to be needing exact match, तो आप यहाँ पे false लिखा करेंगे. When you press enter, you have laptop written here. तो क्या किया, क्या हुआ है? दूसरी table से उसने आपको ये नाम उठा के दे दिया automatically. Now you can extend this, you can drag this. आप ये bottom right corner पे जाएंगे, इस पर double click कर सकते हैं या इसको drag कर सकते हैं इस तरह से. And this formula is applied on the whole column. You see. TL के अगेंस्ट उसने टैबलेट यहाँ पे डाल दिया है, KB के अगेंस्ट कीबोर्ड डाल दिया है, एंड सो ऑन. सो ऑल ऑफ दिस कॉलम इज अपडेटेड ऑटोमेटिकली. एनी चांसेस ऑफ ह्यूमन एरर आर बेसिकली एलिमिनेटेड हियर. आपको कोई भी यहाँ पे एरर नहीं होगा टाइप करते हुए. फॉर एग्जाम्पल लॉट ऑफ टाइम्स इफ यू वर टू फॉर एग्जाम्पल टाइप इट manually, you could end up doing some sort of spelling mistakes, या बस space रह जाए कहीं पे, इस तरह का कुछ भी होगा तो that
would not be very good for your analysis later on. Jump is see course mein end pe kuch analysis bhi run karenge on tables. So you are going to run into problems there agar aapke is tarah ke errors aate hain manual input karke. So that's why you want you automate most of what you can automate. Okay, so you automate as much as possible. Similarly, you have the next column here that has price in it. Aapko yahan se price uthani hai. Everything in this formula is going to remain exactly the same. So aap kya kar sakte hain? आप यहाँ को इस फॉर्मूला को कॉपी कर लें और इस नेक्स्ट के अंदर पेस्ट कर दें, ठीक है, ताकि आपको दोबारा से टाइप ना करना पड़े. क्योंकि इसमें भी देखें लुकअप वैल्यू भी वही है, आपको एलटी ही जाके सर्च करना है दूसरे टेबल के अंदर, टेबल अरे भी वही है, उसी टेबल से आपको वैल्यू उठानी है. द थर्ड आर्गुमेंट कॉलम इंडेक्स नंबर ओनली दैट इज गोइंग टू बी डिफरेंट. अब आप प्राइस को देखेंगे कि प्राइस कौन से कॉलम के अंदर. So first, second, third, the price is in the third column. तो two की बजाय यहाँ पे क्या करेंगे आप, सिर्फ three कर देंगे इसको, right? Because you want the data in the third column there. Or the fourth argument is still false. You want an exact match. इसको आप वैसे ही रहने देंगे. You enter and you get price there. Okay? I can drag down this formula. पूरे के ऊपर अप्लाई कर दिया, ये आपके पास सारी प्राइसेस आ गई. ठीक है, आई कैन चेंज द फॉर्मेट देयर एज वेल इफ आई वांट. सो मैं करेंसी कर सकता हूं, थोड़ा डिसेंट प्राइसेस चेंज कर दिया, सो आई गेट दिस. ठीक है, दीज आर माय प्राइसेस. इसी तरह मैं लास्ट कॉलम के अंदर मैंने फॉर्मूला अप्लाई किया था फॉर टोटल प्राइस, उसको भी मैं एक्सटेंड कर देता हूँ लाइक दिस. अभी लास्ट वैल्यू मुझे ऑफ कोर्स एरर मिल रहा है, एंड द रीजन फॉर दैट इज इट्स मल्टीप्लाइंग दिस टोटल विद दिस क्वांटिटी व्हिच डजंट मेक एनी सेंस. आप टेक्स्ट तो इस कैलकुलेशन में यूज नहीं कर सकते. टोटल में हमें क्या चाहिए, टोटल में वी शुड हैव सम ऑफ ऑल दीज ऑर्डर्स अबव. अब यहां पे आपका फार्मूला ये लगेगा, आपने ऊपर सारे सेल्स को सम कर दिया, एंड दैट्स गोइंग टू गिव यू टोटल amount from all the orders there. Okay, so this is how we can use this VLOOKUP function. So I'm going to give you a minute to perhaps digest this. You can also look at the formulas here like this. जो मैंने type in किया है वहाँ पे. So these are the formulas that are typed in case you want to have another look. You can try it on your end. Let me know if you have any questions. If there's anything that you do not understand, let me know. But this is how you apply this function and this what it, this function does. ठीक है, क्या purpose है, आपने दूसरे table से information उठानी है based on some condition, and this is how you can do it. So let me know if you have any questions. Please go dekhe ek dafa, try it on your end if you have to, and let me know if you are confused anywhere.
All right, so if there are no questions, I think we can move on. And I'm assuming that all of you understand it well. So now let's try applying this on another example, on another table. So let's say I've got some product names here. Okay. And in product names ko use karke, I want to go the other way around and I want to find out the product code from this table and also the price from this table. Pehle hum kya kar rahe the product code ko use karke, we were trying to find out the product names and price. Now we have the product names already here in this table. Aur in names ko use karke hume wahan se us table se uthana hai ki iska product code kya hai aur iski price kya hai. So any ideas what we can do here? So anyone who can tell me very quickly the formula that I'm going to type here. VLOOKUP to maine likh diya yahan pe. Now what is my lookup value? Anyone? First argument kya hona chahiye mera? Lookup value kya hona chahiye? Okay, I-22, I think, Aisha, you mean I-22. That's this cell. Yahan pe. Dekhi, lookup value kya hoti hai? Lookup value hoti hai ki yahan pe kaun si value aapne uthani hai aur dusre table mein jaake search karni. यहाँ पे हमें प्रोडक्ट नेम पता है राइट. सो प्रोडक्ट नेम हम जाएंगे दूसरे टेबल में सर्च करेंगे उसकी बेसिस पर हम देखेंगे प्रोडक्ट कोड को एक्सट्रैक्ट करेंगे वहां से. ठीक है, सो दिस इज योर लुकअप वैल्यू. ओके फाइन, व्हाट अबाउट द टेबल अरे? द टेबल इज ऑफ कोर्स द सेम, तो उसमें तो कोई चेंज नहीं आया, उसको हमने फिक्स भी कर दिया. ओके फाइन, व्हाट नाउ? What about the column index number? Remember, we're looking at product code. And the product code chahiye from the other table. Okay, so you're suggesting the column index number has to be 1. All right, and range lookup, I said, we're going to be using false in almost all cases. Ye humne formula type in kar diya. Okay, let's run this. I press enter and I get an NA here. I get an error. So we used the same logic before, it worked, but now it doesn't work anymore. Any idea what exactly is the issue? Kyun masla ho raha hai? Anyone who has used VLOOKUP before? Any idea why it's given an error like this? Okay, now remember, ये जो lookup value आप इसको assign करते हैं ना, lookup value जो यहाँ पे आपने laptop इसको दिया input. अब हमेशा ये क्या होता है, एक्सेल को तो नहीं पता ना कि ये लैपटॉप जो सर्च करना है दूसरे टेबल में जाके वो किस कॉलम में जाके सर्च करना है. जो उसने आपने टेबल आपने इनपुट किया यहाँ पे, हाउ डज एक्सेल नो कि ये लैपटॉप जाके उसने उधर किधर सर्च करना है, कहाँ पे सर्च करना है? सो बाय डिफॉल्ट व्हाट इट ऑलवेज डज इज कि जो आप यहाँ पे लुकअप वैल्यू इसको देते हैं, इट गोज इन द टेबल and it searches in the first column there. वो उसमें first column में जाके search करता है कि उसको कहीं पे laptop मिलता है कि नहीं. So जो भी आप table के input करेंगे, उसका उस table की range का जो first column होगा, उसमें जाके इस lookup value को वो हमेशा search करेगा. So this laptop जो आपकी lookup value यहाँ पे आपने दी 822. Now the way this formula works is
ये लैपटॉप को उसने उठाया यहाँ से, अब वो दूसरे टेबल के अंदर गया, उसने जाके देखा इसमें फर्स्ट कॉलम में क्या मुझे कहीं पर लैपटॉप मिलता है। उसने फर्स्ट वैल्यू देखी, नहीं लैपटॉप नहीं है, सेकंड वैल्यू भी नहीं है, थर्ड वैल्यू भी नहीं है, फोर्थ भी नहीं है, उसको लैपटॉप मिला ही नहीं दूसरे टेबल के अंदर। रिमेम्बर उसने सर्च किसमें करना है, सिर्फ फर्स्ट कॉलम के अंदर। उसको लैपटॉप नहीं मिला यहाँ पे, उसने आपको एरर दे दिया यहाँ पे, जस्ट लाइक दिस। ठीक है, so that means we have a problem, and that is के जो सर्च करना है आपने वो आपका उस टेबल में हमेशा फर्स्ट कॉलम के अंदर होना चाहिए। तो आपको ये टेबल अरे किसी थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। अच्छा, लेट मी ट्राई विद प्राइस फर्स्ट। यहाँ पे क्या करता हूँ, वी लुकअप, मैंने स्टार्ट किया लुकअप वैल्यू लैपटॉप। हमने देख लिया कि इसने जो सर्च करना है वो सिर्फ फर्स्ट कॉलम में जाके करना है। तो जब मैं टेबल अरे दूंगा ना, मैं टेबल अरे ऐसे दूंगा कि जो प्रोडक्ट नेम है वो मेरे फर्स्ट कॉलम के अंदर आ जाए। मैं टेबल को मैं यहां से स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है, लाइक दिस, ताकि मेरा प्रोडक्ट नेम जो है वो फर्स्ट कॉलम के अंदर आ जाए, सो दैट एक्सेल नोज कि उसने, क्योंकि इसमें सर्च करना है, उसको यहाँ पे लैपटॉप मिल जाए और फिर हम उसकी बेसिस पर प्राइस एक्सट्रैक्ट कर सके। So this is what you can do. This is one work around for this. आपने F4 प्रेस कर दिया, टेबल अरे आ गई। अब देखिए लैपटॉप उसको अब फर्स्ट कॉलम में जाके यहाँ पे मिल जाएगा कहीं, ठीक है। ओके, व्हाट अबाउट द कॉलम इंडेक्स नंबर नाउ? आपको प्राइस चाहिए, उसका उसका कॉलम नंबर अब क्या होएगा इस टेबल के अंदर? इट्स गोइंग टू बी 2, राइट? क्योंकि आपने टेबल यहां से स्टार्ट किया है। सो फर्स्ट कॉलम ये है प्रोडक्ट नेम वाला, सेकेंड कॉलम इज प्राइस, तब यहाँ पे आप 2 डालेंगे फॉर प्राइस, एंड देन यू हैव फॉल्स हियर, दैट इज एप्रोक्सीमेट मैच, सॉरी एग्जैक्ट मैच, हमने फॉल्स यहाँ पे इनपुट कर दिया, यू क्लोज द ब्रैकेट्स एंड यू हैव प्राइस हियर, दिस वर्क्स, सो देयर इज नो प्रॉब्लम हियर, ठीक है, क्योंकि अब आपने जो सर्च करना था वो यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में आ गया। So it works like this, आपने इसको extend कर दिया, आपके पास prices आ गई for all of them. Okay, what about the product code now? Let's apply the same logic here. So your table array की जगह क्या करता हूँ? मैं ये चीज इसको input कर देता हूँ product name से start करके, क्योंकि ताकि मेरा product name जो है वो first column में आ जाए और मैं वहां मुझे वहां पे वो मिल जाए search करते हुए, इसको मैंने fix कर दिया। ओके, दैट्स फाइन, बट मुझे प्रोडक्ट कोड उठाना है, तो व्हाट इज गोइंग टू बी माय कॉलम नंबर हियर, कॉलम इंडेक्स नंबर? एनीवन? 2, प्रोडक्ट कोड चाहिए आपको, प्रोडक्ट कोड, प्रोडक्ट कोड किस कॉलम के अंदर है? ओके, सो दोज ऑफ यू आर सजेस्टिंग 1, ओके, लेट्स टाइप इन 1, मैंने 1 टाइप कर दिया। ओके, लेट्स ट्राई टू रन दिस, आई रन दिस, आई गेट लैपटॉप इज द रिटर्न। मुझे तो LT चाहिए था, प्रोडक्ट कोड चाहिए था, मुझे लैपटॉप रिटर्न मिल गया जब मैंने यहाँ पे 1 इनपुट किया। द रीजन फॉर दैट इज कि मैंने देखिए टेबल उसको क्या दिया, टेबल तो मैंने स्टार्ट ही यहाँ से किया, तो प्रोडक्ट कोड तो मेरे टेबल के अंदर आ ही नहीं रहा है। सो देयर इज नो वे आई कैन गेट प्रोडक्ट कोड यूजिंग दिस फॉर्मूला, क्योंकि वो तो मेरे टेबल के अंदर ही नहीं आ रहा, मैंने उसको इनपुट ही नहीं किया वहां। तो अगर मैं 1 इनपुट करूंगा, द फर्स्ट कॉलम इज प्रोडक्ट नेम, सो आई एम नॉट गोइंग टू गेट दैट, आई एम नॉट गोइंग टू गेट प्रोडक्ट कोड हियर। तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा? शहजाद, आई एम सॉरी, आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाट यू मीन बाय सेल नंबर, इन फैक्ट आई विल जस्ट कम बैक टू यू वंस आई कंप्लीट दिस। अच्छा, सो इसके लिए अगर आपको वी लुकअप फंक्शन ही यूज करना है, what you have to do is you will have to copy this column like this, और आप इसको इसको end पे paste करना पड़ेगा। This is a limitation of VLOOKUP, and that is जो भी value आपको search करनी होती है ना जाके दूसरे table के अंदर, VLOOKUP सिर्फ उसके right से कोई information उठा सकते हैं, उसके left से नहीं उठा सकते। तो अगर आपको कोई टेप कोई
कॉलम लेफ्ट पे है जो आपको एक्सट्रैक्ट करना है, यू विल हैव टू कॉपी दैट कॉलम ऑन द राइट साइड देयर, और फिर आप उसको यूज कर, फिर आप उसमें से वो इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल इन दिस केस व्हाट आई कैन डू नाउ इज आई कैन हैव दिस वीलुकअप फंक्शन विद लैपटॉप विद सेल एज द लुकअप वैल्यू. जो टेबल अरे उसको दूंगा, यहां से स्टार्ट करूंगा बिकॉज द फर्स्ट कॉलम हैज टू हैव प्रोडक्ट नेम, और फिर मैं इसको ये पूरी टेबल अरे दे दो, राइट. आई कैन फिक्स दिस. नाउ कॉलम इंडेक्स नंबर शुड बी 1, 2, 3, 4. 4 शुड बी माय कॉलम नंबर बिकॉज मुझे प्रोडक्ट कोड चाहिए, वो फोर्थ कॉलम है उस टेबल रेंज के अंदर. तो यहाँ पे 4 इनपुट करूंगा. And the last argument is false, and I can close the brackets. When I run this, it works like this. It's my drag kar deta, and I get this information for the other cells there as well. ठीक है, तो मुझे मैंने क्या किया, उसको मैंने first column को मुझे copy करके यहाँ पे paste करना पड़ा. उसके बगैर VLOOKUP function is not going to work in this case. तो जो भी आपको information चाहिए, आप जिस column में आप search कर रहे हैं, आप उसके सिर्फ right side से extract कर सकते हैं, उसके left side से extract नहीं कर सकते. ठीक है? Let me know if you have any confusions here, if you have any questions here. I hope it's clear. So let me come back to Shahzad first. Shahzad, what do you mean by cell number? Please unmute yourself and just speak. It will save our time. Okay, so you're saying it's clear now. All right, Usama, price cell. What do you mean by that? Achha, I'm sorry, I could not hear you. Could you please say it again? Shahzad, you were saying something? Okay, so it's clear to both of you now. So, all right, great. So this is how this formula is going to work. Okay. Acha. Now I'm going to show you something else. So, VLOOKUP is going to be useful in most of the cases. But it turns out it's not a very good idea if you have to copy this information like this and paste it towards the right, because imagine if you have very very large data sets. So mere paas ek table hai jiske andar let's say 20 columns hain aur uske andar jo hai I have about 500,000 rows. Now imagine copying a column from somewhere and pasting it towards the end again, you will be adding 500,000 cells to your data. Okay? And that's a huge cost basically. Aapke file ka size bahut increase kar jayega, aapki processing slow ho jayegi, and that's not ideal. So aap apne data ka size increase nahi karna chahenge. So ye copy pasting for very small tasks, maybe it's a very quick workaround, so it works, but it doesn't look pretty, and it also has a limitation when the data size is big. Okay, aapke wo storage bahut zyada wo lega, aur aapki processing bhi thodi slow ho jayegi once the size of the data increases. ठीक है, सो यू वॉन्ट टू अवॉइड इट इन मोस्ट केसेस. तो वी लुकअप में तो यहाँ पे वी आर एट अ डेड एंड, इसके आगे हम इसको कॉपी पेस्ट करने के अलावा हमारे पास एज सच कोई ऑप्शन नहीं है, राइट. हाउएवर देयर आर सम अदर फंक्शंस, लाइक देयर आर टू फंक्शंस दैट आई एम गोइंग टू शो टू यू व्हाट दे मीन. तो हम उनको देखेंगे अब. ठीक है,
one function that I want to discuss is called the index function, and the other is called the match function. ठीक है? अच्छा, let me first show you index का क्या मतलब है. यहाँ पे देखिए आपको डिस्क्रिप्शन आ रही है इस फंक्शन की. इट रिटर्न्स द वैल्यू और रेफरेंस ऑफ द सेल एट द इंटरसेक्शन ऑफ अ पर्टिकुलर रो और कॉलम इन अ गिवन रेंज. सो बेसिकली व्हाट इट मींस इज, आप यहाँ पे इसके आर्गुमेंट्स देखें तो यू गॉट थ्री आर्गुमेंट्स हियर. ठीक है, यू गॉट थ्री आर्गुमेंट्स हियर ऑन दिस फंक्शन. ये जो आपका फर्स्ट फंक्शन आ रहा है. नाउ The first argument is कि आपको किस अरे से या किस टेबल से आपको इंफॉर्मेशन जो है चाहिए. राइट, सो लेट्स से मुझे इस टेबल से कोई इंफॉर्मेशन चाहिए. सो मैंने वो टेबल इनपुट कर दिया पूरा. ठीक है, दिस इज द फर्स्ट इनपुट. आई डोंट हैव टू ड्रैग दिस फॉर्मूला और डू एनीथिंग विद इट, मैं फिक्स नहीं कर रहा इसको. आई कैन जस्ट लीव इट लाइक दिस. देन आई हैव टू अदर arguments that are row number and column number. अब ये क्या करते हैं, आपने जब ये टेबल इनपुट कर दिया, या टेबल की बजाय आप एक सिंगल रो या कॉलम भी इनपुट कर सकते हैं, जो भी आपने रेंज इनपुट की उसमें से आप अगर इसको बता दें कि आपको ये वाली रो और ये वाला कॉलम चाहिए, तो इट्स गोइंग टू रिटर्न दैट टू यू. फॉर एग्जाम्पल, लेट्स से मुझे ये LT उठाना है यहाँ से. In fact, let's say 185 उठाना है इस टेबल के अंदर. अब 185 की आप देखेंगे पोजीशन क्या है. 185 की पोजीशन इज कि ये कौन सी रो है इस टेबल के अंदर. फर्स्ट, सेकंड, सेकंड रो के अंदर 185 है. So I'm going to write 2 there in the row number argument. Column number कौन सा है? 1, 2, 3. Third column है. I'm going to type 3 there. ठीक है? तो मैं essentially क्या कह रहा हूँ? I'm telling Excel, this is the table. Go to this table. So, मैंने ये table इसको input किया है. Give me the cell. Give me the value in the cell. And that's in row 2 and column 3. That's the cell. इसको input enter करूँगा. मेरे पास ये 185 result आ जाएगा. Right. So, this is what an index function can do. Right now, let me explain why this is useful. So let me just copy and paste this thing here. Yeah, let's go and check out the thing for us. Add some rows here. Okay, so this is where we were using VLOOKUP. यहाँ पे हम कुछ और यूज करेंगे, दैट्स कॉल्ड इंडेक्स मैच. रिमूव कर देता हूँ अभी. ठीक है, अच्छा, सो 185 मैंने देखे इस तरह से यहां से उठा सकते. सिमिलरली अब ये देखें, मुझे यहाँ पे क्या चाहिए था, मुझे लैपटॉप के अगेंस्ट चाहिए प्रोडक्ट कोड क्या है. सो अगर मैं यहाँ पे इंडेक्स फंक्शन यूज करता हूँ, मैं क्या कर सकता हूँ, किस तरह से वो कोड वहां से उठा सकता हूँ. आई कैन इनपुट दिस होल टेबल, द ओरिजिनल टेबल. मैं बाकी जो मैंने पेस्ट किया था एंड पे उसको नहीं यूज कर रहा मैं. ये मेरा ओरिजिनल टेबल था, मैं सिर्फ उसको यूज कर रहा हूँ यहाँ पे. दैट्स माय अरे. इसको मैं फिक्स भी कर देता हूँ. चले, इफ आई हैव टू, मुझे देखें लैपटॉप के वाला प्रोडक्ट कोड चाहिए, तो मुझे पता है प्रोडक्ट कोड लैपटॉप वाला कौन सा पड़ा, कौन सा है. दैट्स दिस सेल हियर LT. ये कौन सी रो के अंदर आ रहा है? इट्स इन फर्स्ट, सेकंड, थर्ड रो. तो मैंने यहाँ पे 3 इनपुट कर दिया. एंड इट्स इन द फर्स्ट कॉलम, तो मैंने यहाँ पे 1 इनपुट कर दिया. मैं क्लोज द ब्रैकेट एंड रिजल्ट इज LT. राइट, तो मुझे इंडेक्स फंक्शन यूज करके मैंने क्या बताया उसको, कि इस टेबल के अंदर से मुझे थर्ड रो वाली वैल्यू दे दो और फर्स्ट कॉलम वाली वैल्यू दे दो. दैट्स व्हाट आई वांट. ठीक है, सो मुझे यहां पे देखें LT मिल गया. सो वी कुड परहैप्स यूज दिस फंक्शन
instead of VLOOKUP, right? मैं वहां पर जाऊं टेबल के अंदर, I tell मुझे कौन सा रो नंबर चाहिए, कौन से कॉलम नंबर चाहिए, और मेरे पास यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ सकती है. Is that okay? Or do you think there could be some problems with this? Do you see any limitation here? Sir, मेरा क्वेश्चन है सर, देखें ये जो इंडेक्स मैच है सर, ये तो वर्क कर रहा है इस टाइम बिकॉज वी हैव अ स्मॉल डेटा, ठीक है, अभी वर्क कर रहा है. हमें पता है कि इसका कोड भी ये है, इसकी प्राइस भी हम मेंशन कर देंगे कि ये इस रो नंबर में, इस कॉलम नंबर में. बट इफ वी हैव अ लार्ज नंबर ऑफ डेटा, तो फिर हम उसमें किस तरह हम याद कर सकेंगे कि ये प्रोडक्ट का कोड है, ये इस रो में है, ये इस कॉलम नंबर में है. तो फिर क्या हम उसको पूरा सेलेक्ट करेंगे उसमें, जिसमें हमने पूरा टेबल सेलेक्ट किया है, पूरी कॉलम और पूरा रो? टेबल तो आप पूरा ही सेलेक्ट करेंगे, लेकिन ऑफ कोर्स इट्स गोइंग टू बी अ हैसल टू फाइंड द रो नंबर एंड द कॉलम नंबर. सो यस सर, क्योंकि अभी तो स्मॉल डेटा है, हमें पता है कि ये इस रो में पड़ा हुआ है, इस कॉलम नंबर में. लेकिन अगर हमारे पास लार्ज नंबर ऑफ डेटा होगा तो फिर तो हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेगा. यस, सो एग्जैक्टली. सो द प्रॉब्लम इज, आप देखिए 3 और 1 जो है, ये तो आप खुद से मैनुअली देख के बता रहे हैं कि अच्छा मेरे पास थर्ड रो के अंदर और फर्स्ट कॉलम के अंदर ये पड़ा हुआ है, मुझे ये उठा के दे दो. यू आर डूइंग दिस मैनुअली, राइट? कि आप खुद से पहले देख रहे हैं कि अच्छा कहाँ से इंफॉर्मेशन उठानी है आपको, और फिर आप वो वैल्यू यहाँ पे इनपुट करें. इट्स जस्ट एज गुड एज जस्ट टाइपिंग LT देयर. आप इतनी जो मेहनत कर रही है, आपने जाके देखना ही है कि वो कौन सा रो कौन सी कॉलम है, आप खुद से LT वहां पर टाइप कर दें, इससे तो बेहतर ये है. आपको फॉर्मूला यूज करने की जरूरत ही नहीं है, right? So manual काम तो फिर भी हो रहा है. So that's the problem here. You cannot just use it like this. You can if you want, but it doesn't make sense. कि आप यहाँ पे row भी input कर रहे हैं, column भी input कर रहे हैं. So there has to be some automated way of doing this. ठीक है? So let me come back to this. Let me show you another function first. And that's called this match function. ठीक है? Function hai, that's called match. Let's try typing this out and see ki match function kya karta hai. Okay, it says it returns the relative position of an item in array that matches specific value in a specified order. So let me explain this. Iske aapke paas, again you have got 3 arguments. The first argument is lookup value. The second argument is lookup array, and the third argument is match type. Okay, let me explain to you one by one. Let's say मुझे चाहिए कि इस product code वाले column के अंदर LT जो है वो किस position के ऊपर है. प्रोडक्ट कोड वाले कॉलम के अंदर LT जो है वो किस पोजीशन के ऊपर है, तो मैं क्या कर सकता हूं? व्हाट इज माई लुकअप वैल्यू? लुकअप वैल्यू इज, मैं यहां पर लगाता हूं, मुझे LT ये प्रोडक्ट कोड मेरे पास पड़ा हुआ है इसकी. इनफैक्ट लेट्स से लैपटॉप को सर्च करते हैं. इनफैक्ट लेट्स से मुझे लैपटॉप की पोजीशन चाहिए इन दिस कॉलम, कि मुझे पता चल जाए कि इस कौन सी रो के अंदर लैपटॉप आ रहा है, इस टेबल के अंदर कौन सी रो के अंदर मेरे पास लैपटॉप आ रहा है. दैट्स व्हाट आई वांट टू फिगर आउट. आप मैच फंक्शन यूज कर सकते हैं. एंड व्हाट इज मैच गोइंग टू डू? सबसे पहला काम कि आपको क्या सर्च करना है, आपको लैपटॉप सर्च करना है, राइट? सेकेंड थिंग, आपको कहां पे सर्च करना है, आपको इस कॉलम के अंदर सर्च करना है, प्रोडक्ट नेम वाले कॉलम के अंदर जाके. ठीक है, आपने वो प्रोडक्ट नेम जाके इनपुट कर दिया. दैट्स योर लुकअप अरे हियर. द थर्ड आर्गुमेंट इज इट्स सिमिलर टू व्हाट यू हैव इन वी लुकअप. इट्स आइदर एन अप्रोक्सीमेट मैच और ट्रू मैच और सॉरी और एन एग्जैक्ट मैच. इनफैक्ट इसके अंदर आपके पास अप्रोक्सीमेट मैच की दो और ऑप्शन आती है, लेस देन ग्रेटर देन. But you don't need to go into that. आप यहाँ पे description से पढ़ भी सकते हैं. वो basically आपको एक approximate match देता है, the value that is closest to that, but it's less than that value.
बट खैर यू डोंट रियली नीड दैट. आप यहाँ पे एग्जैक्ट मैच यूज करेंगे. आप जीरो इनपुट कर सकते हैं यहाँ पे. यहाँ पे ऑप्शंस देखें क्या आ रही हैं. इस आर्गुमेंट की देयर आर थ्री ऑप्शंस. यू कैन टाइप दीज थ्री नंबर्स हियर. वन इनपुट कर सकते हैं, जीरो इनपुट कर सकते हैं, माइनस वन इनपुट कर सकते हैं. इसके अंदर यू आर गोइंग टू नीड एग्जैक्ट मैच, तो आप वहां पे जीरो इनपुट कर देंगे एज द थर्ड आर्गुमेंट. द फर्स्ट आर्गुमेंट इज द लुकअप वैल्यू. द सेकेंड आर्गुमेंट इज किस टेबल में जाके आपको सर्च करना है उसको. मुझे एज इन किस अरे में जाके सर्च करना है, किस कॉलम में. यहाँ पे मैंने ये वो भी दे दिया उसको. उसको फिक्स भी कर लेता हूँ. सो आई नीड टू एक्सटेंड इट. देन जीरो बिकॉज आई नीड एन एग्जैक्ट मैच. आई कैन एंटर दिस. देखिए मुझे मिल गया कि लैपटॉप इस कॉलम के अंदर थर्ड नंबर पे है. सो फर्स्ट सेकेंड थर्ड थर्ड नंबर पे लैपटॉप पड़ा. सिमिलरली इफ आई वांट टू एक्सटेंड दिस बिलो, देखिए मेरे बाकी भी आ गए हैं. टेलीविजन जो है वो किस नंबर पे पड़ा हुआ है उस कॉलम के अंदर, सेकंड नंबर पे. कीबोर्ड जो है उसमें 1 2 3 4 5 फिफ्थ नंबर पे पड़ा हुआ है. उसने मुझे 5 रिटर्न कर दिया. सो दैट्स व्हाट मैच फंक्शन डज. ठीक है, आप इसको कोई अरे दें, वो आपको बता देगा कि वो किस पोजीशन के ऊपर. सो दिस इज व्हाट The index and match functions do. Index क्या करता है? Index में आप position बताते हैं और आपको value मिल जाती है. Match में क्या होता है? आप value बताते हैं और आपको जो कि जिस भी column या row के अंदर वो value आपको search करनी है उसमें आपको position बता देता है. ठीक है? So they are in a way they work. Opposite to each other in the sense के एक में आप position बताते हैं आपको value मिलती है, दूसरे में आप value बताते हैं आपको position मिलती है. Now the power of this functions really comes when you use both of them together. ठीक है? And let's see what I mean by that. आपके पास ये देखें. You've got an index function here. मैंने कहा था कि लैपटॉप है ना यहाँ पे. अब लैपटॉप तो लैपटॉप के आगे मुझे प्रोडक्ट कोड चाहिए, राइट? अब प्रोडक्ट कोड के लिए मैंने उसको बताया कि प्रोडक्ट कोड इसका कहाँ पे पड़ा हुआ है, थर्ड रो के अंदर और फर्स्ट कॉलम के अंदर. लेकिन थर्ड रो के अंदर ये मुझे जाके खुद जाके देखना पड़ा कि उसका रो नंबर क्या था जहां से मुझे वो इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करनी है. सो व्हाट यू कैन एक्चुअली डू इज यू कैन ऑटोमेट दिस प्रोसेस. ये देखें यहां पे मुझे मैच फंक्शन ने क्या रिटर्न किया था. यहां पे मुझे यहां पे इसने 3 रिटर्न किया था जो लैपटॉप का नंबर था, लैपटॉप का रो नंबर था. लेट मी एक्चुअली extend this to the other cells below as well. और मैं इसको hide भी कर देता हूँ ताकि मुझे वो clear हो जाए एक दफा, एक window में आ जाए. Okay. Television के लिए अगर मुझे code चाहिए होता, for example, मैं क्या करता? मैं यही function वहाँ पे use करता. और position क्या है? Television के आगे product code. Product code ये मुझे TV extract करना है. So that's सेकेंड रो एंड फर्स्ट कॉलम. तो यहाँ पे मैं 2 1 लिख देता तो मुझे टीवी मिल जाता. सिमिलरली कीबोर्ड के लिए मुझे के बी चाहिए, तो के बी कहाँ पर है? 1 2 3 4 5 फिफ्थ पोजिशन के, फिफ्थ रो के अंदर है. 3 की जगह यहाँ पे 5 लिख देता. और फर्स्ट कॉलम है तो वो तो फर्स्ट प्रोडक्ट कोड का वही कॉलम है, वो वही रहा और ये मेरे पास प्रोडक्ट कोड ही आ गया. ठीक है? तो essentially what's happening is you are telling Excel कि मुझे देखें यहाँ पे थर्ड रो से वैल्यू उठानी है, मुझे यहाँ से सेकेंड रो से वैल्यू उठानी है, मुझे यहाँ पे फिफ्थ रो से वैल्यू उठानी है. ठीक है? आप उसको मैनुअली बता रहे हैं. If you look at these numbers, aren't these exactly the same numbers? Third, second, fifth.
तो आप ये जो नंबर्स यहाँ पर टाइप इन कर रहे हैं, आप इनको आप मैच फंक्शन के थ्रू आप कैलकुलेट कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं विद इन दिस फंक्शन. सो व्हाट यू आर गोइंग टू डू इज, आप थ्री की बजाय आप क्या करेंगे, ये जो मैच फंक्शन था पूरा, इसको मैं कॉपी कर लेता हूं यहां से, इस मैच फंक्शन को आप थ्री की जगह यहां पर डाल देंगे, इधर पेस्ट कर देंगे. ठीक है, थ्री जो आर्गुमेंट था उसकी, थ्री जो आपने खुद से मैन्युअली लिखा था, मैन्युअली लिखने की बजाय आपने उसकी जगह ये फॉर्मूला, ये फंक्शन लिख दिया है. अब इसका रिजल्ट आपको पता है कि थ्री आएगा, वो थ्री वहां पे इस फॉर्मूला के अंदर इनपुट हो जाएगा ऑटोमेटिकली, एंड देन इट्स गोइंग टू वर्क लाइक दिस. सो लेट मी एक्सप्लेन व्हाट दिस फॉर्मूला इज डूइंग नाउ. सबसे पहले we are starting with the index function. Index function ke teen arguments. The first argument is array, jisme aap wo table input kar denge pura, jahan se aapko information uthani hai. Theek hai, that's the first argument. The second argument is row number. The third argument is column number. Column number is easy. Okay, aapko pata hai aapke product names uthane hai. Aap dekh le wahan pe aapke paas product, सॉरी प्रोडक्ट कोड्स उठाने हैं. आप देख लें प्रोडक्ट कोड्स उस टेबल के अंदर कौन से कॉलम के अंदर पड़े हुए हैं, वो फर्स्ट कॉलम के अंदर है, वो चेंज नहीं होगा. सो आपने वहां पे वन टाइप इन कर दिया इन दिस केस. उसको भी हम ऑटोमेट कर सकते हैं, आई विल एक्सप्लेन दैट एज वेल इफ यू आर इंटरेस्टेड. बट अभी के लिए हमने यहाँ पे वन लिख दिया, लेट्स से. ठीक है, नाउ द ओनली प्रॉब्लम इज हाउ डू वी फाइंड दिस रो नंबर. Right, that's the only problem that we have. Row number की जगह हमने क्या किया, हमने match function use किया. और वो match function क्या कह रहा है, match function सबसे पहले बताता है कि आप कौन सी value जाके search करनी है in the other table. तो मुझे laptop search करना है, right? Laptop search करना है, मैंने laptop input कर दिया यहाँ पे 828. कहाँ पे जाके search करना है, यहाँ प्रोडक्ट नेम है लैपटॉप, तो वहां पे प्रोडक्ट नेम वाला कॉलम जो है दैट्स B11 से लेकर B15 तक, मैंने वो इनपुट कर दिया. दैट्स माय सेकंड आर्गुमेंट. ठीक है, एंड द थर्ड आर्गुमेंट दैट इज इट्स एन एग्जैक्ट मैच, वो मैंने ये इनपुट कर दिया. अब ये मैच फंक्शन क्या करेगा, इट्स गोइंग टू सर्च फॉर दिस इन दिस कॉलम और मुझे पोजिशन बता देगा कि लैपटॉप किस पोजिशन के ऊपर है. सो 1, 2, 3 थर्ड रो के अंदर लैपटॉप है. तो यानी अगर थर्ड रो के अंदर लैपटॉप है तो ऑफ कोर्स उसका प्रोडक्ट कोड भी थर्ड रो के अंदर ही होगा ना, क्योंकि लैपटॉप का कोड चाहिए मुझे, तो वो भी थर्ड रो के अंदर होगा. सो दैट्स व्हाई यहाँ पे ये थ्री इंडेक्स वाले फंक्शन के अंदर जब इनपुट होगा मुझे वो सही रिजल्ट दे देगा. एंड नाउ इट मीन्स वी कैन ऑल्सो जस्ट ड्रैग डाउन दिस फॉर्मूला, क्योंकि ये नेक्स्ट रो के लिए क्या करेगा, टेलीविजन की जो पोजीशन होगी दैट्स 2, ऑटोमेटिकली 2 वहां पे इनपुट कर देगा. नेक्स्ट रो के अंदर कीबोर्ड जब सर्च करेगा उसकी पोजीशन 5, ये मैच फॉर्मूला मुझे ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करके इंडेक्स फंक्शन के अंदर उसको डाल देगा. सो इफ आई रन दिस, इफ आई एक्सटेंड दिस फॉर्मूला, आई गेट द सेम रिजल्ट्स एंड दिस फॉर्मूला वर्क्स लाइक दिस. तो इसके अंदर देखें, I did not have to copy and paste those formulas in any way. इसमें कोई restriction नहीं है कि आपने जो search किया है उसके आप right से उठाएं, left से उठाएं. आप right से भी information extract कर सकते हैं, आप left से भी कर सकते हैं, it doesn't matter. आप जहां से मर्जी information उठा सकते. ठीक है, so this is how the index match function is going to work. Similarly, अगर देखें let's say मैं price पे apply करना चाहूं, तो मैं प्राइस एक्सट्रैक्ट करनी है मुझे वहां से, हाउ कैन आई डू इट, सॉरी इंडेक्स टेबल कौन सा देना है मुझे, ये पूरा टेबल इनपुट कर दिया जो ओरिजिनल टेबल था मेरा. ओके, इसको फिक्स कर दिया. रो नंबर की बजाय मैं क्या करूंगा, मैं मैच फंक्शन अप्लाई कर दूंगा ताकि ऑटोमेटिकली मुझे रो नंबर मिल जाए. मैच क्या सर्च करना है मुझे वहां पे जाके, तो ये
वैल्यू सर्च करनी है प्रोडक्ट नेम, ये मैंने इनपुट कर दिया। प्रोडक्ट नेम जो है ये वाला कहाँ पे जाके सर्च करना है, लुकअप करे इस प्रोडक्ट नेम वाले कॉलम के अंदर, ठीक है, इसको फिक्स कर दिया। एग्जैक्ट मैच चाहिए, यहाँ पे जीरो लिख दिया, ये क्लोज कर दिया। अब मुझे रो नंबर बता देगा कि लैपटॉप किस रो के अंदर है, थर्ड रो के अंदर है, वो यहाँ पे रो नंबर वाले आर्गुमेंट में वो इनपुट कर देगा इंडेक्स फंक्शन के अंदर। लास्ट आर्गुमेंट कॉलम नंबर, मुझे ये प्राइस चाहिए, तो प्राइस कौन से कॉलम नंबर के अंदर है इस टेबल में, 1, 2, 3 थर्ड कॉलम नंबर के अंदर है। आई एम गोइंग टू टाइप 3 देयर एंड आई कैन क्लोज दिस ब्रैकेट एंड आई गेट दिस इंफॉर्मेशन। आई कैन ड्रैग दिस फॉर्मूला एंड आई हैव पॉपुलेटेड दिस फॉर्मूला लाइक दिस एज वेल। सो इन दिस केस नो कॉपी पेस्टिंग इज नीडेड, और आप जो सर्च कर रहे हैं उसके लेफ्ट से भी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। लेट मी शो दीज फॉर्मूलाज टू यू इफ यू वांट टू हैव अ लुक एट देम। दिस इज व्हाट वी हैव डन। ठीक है, एनी क्वेश्चंस? इज इट क्लियर टू एवरीवन? ये फंक्शंस किस तरह से अप्लाई हो रहे हैं एंड व्हाई दे आर सो यूजफुल? नो, सो दीज फॉर्मूलाज आर नॉट पार्ट ऑफ वी लुकअप, दीज आर डिफरेंट फॉर्मूलाज। एक इंडेक्स फॉर्मूला है, एक मैच फॉर्मूला है, और इट टर्न्स आउट कि इंडेक्स और मैच को अगर आप कंबाइन करके यूज करें तो इट सर्व्स द पर्पस दैट वी लुकअप इज यूज्ड फॉर एज वेल। और वी लुकअप से आप कह लें कि थोड़ा सा एडवांस चीज है इन द सेंस कि आपको कोई कॉपी पेस्टिंग नहीं करनी पड़ती, सो इट वर्क्स इवन बेटर देन वी लुकअप। इट्स मोर कॉम्प्लेक्स कि आपको दो फंक्शंस, एक फंक्शन एक दूसरे फंक्शन के अंदर यूज करना पड़ रहा है, सो इट्स मोर कॉम्प्लेक्स देन वी लुकअप, लेकिन इट वर्क्स बेटर इन द सेंस कि आपको कोई कॉपी पेस्टिंग नहीं करनी पड़ती डेटा के अंदर, और आप जो सर्च कर रहे हैं उसके लेफ्ट से भी इंफॉर्मेशन उठा सकते, ठीक है, सो इट्स मोर यूजफुल इन दैट सेंस। एग्जैक्टली, सो यू कैन, सो व्हेरेवर वीलुकअप वर्क्स विदाउट कॉपी पेस्टिंग एंड विदाउट यू नो व्हेन यू ओनली नीड इंफॉर्मेशन टुवर्ड्स द राइट ऑफ व्हाट यू आर सर्चिंग, देन यूज वीलुकअप, दैट्स सिंपलर, there are less chances of error when you're let's say typing the formula for the first time. Sure, go ahead with that, but where VLOOKUP does not work ya phir aapko is tarah se copy paste karna padta hai, in that case it's a better idea to use index match instead. Exactly, so you use it in place of VLOOKUP when VLOOKUP is not as suitable. Yes, any other questions? ओके, अच्छा, अब इसमें देखिए एक चीज रह गई है, एक प्रॉब्लम रह गई है सिर्फ, एंड दैट इज दिस थिंग हियर, जो हम यहाँ पे हम ये कॉलम नंबर खुद से टाइप कर रहे हैं, हम 1 लिख रहे हैं यहाँ पे, हम 3 लिख रहे हैं यहाँ पे, सो इन दिस केस इट्स नॉट मच ऑफ अ प्रॉब्लम बिकॉज आपके पास डेटा बहुत छोटा है, सो यू कैन ऑलवेज यू नो फिगर आउट कि अच्छा कौन से कॉलम से आपने वैल्यू उठानी है। But imagine you have 200 columns in a data, or even less. Let's say you have 20 columns in a data. Not even 200. You have 20 columns in a data. It's a hassle to figure out every time कि अच्छा मुझे कौन से column number से कोई information extract करनी है. Right? You can do it, and it works in most cases actually. कि आप मतलब मैनुअली इट्स क्विकर, सो यू जस्ट यू नो टेंड टू गो अहेड विद दैट एज इट इज। हाउएवर देयर इज अ वे टू ऑटोमेट दिस थिंग एज वेल, कि आपको वो कॉलम नंबर भी खुद से इनपुट नहीं करना पड़े उस तरह से, ठीक है,
So let's discuss that. Uske liye this is one condition, and that is ki jo aapke paas column numbers, column names yahan par hai na, wo aapke column names jis table se aap value utha rahe hain usme bhi same hone chahiye. So for example, yahan pe agar product name likha hua hai, udhar bhi product name hi likha hona chahiye. Agar yahan pe product code hai to udhar bhi product code hi likha hona chahiye. Agar yahan pe price hai to udhar bhi price hi likha hona chahiye. If this is the case, you can automate this column number as well. I'm going to show you how this works. Lekin agar for example ye dusra jo table tha, yahan pe dekhen the names of the table, the names of the columns were not the same. Yahan pe code likha hua hai sirf instead of product code, yahan pe sirf name likha hua hai instead of product name. Theek hai, is case mein you cannot automate. Aapko agar automate karna hai, aapko yahan pe naam update karna padega, isko same karna padega as the other table. Okay, so that's the first thing you need to know. Now let's see how we can automate this thing as well. Okay, let's apply it on price first. Yahan pe thoda zyada clarity hogi, I guess. Isme sirf aapne ek cheez karni hai, that is you're going to use the match function again. मैच फंक्शन रिमेंबर क्या करता है? मैच फंक्शन आपको जो भी आप इनपुट करते हैं उसके अंदर आपको बता देता है उसकी पोजीशन क्या है. आप क्या कर सकते हैं, यू कैन यूज अनदर मैच फंक्शन हियर. ठीक है, कॉलम नंबर की जगह पे भी आप क्या कर रहे हैं, देखें कॉलम नंबर की वजह पे आप एक और मैच फंक्शन यूज कर रहे हैं. एंड व्हाट यू आर डूइंग इज आप क्या कहते हैं एक्सेल को, लुकअप वैल्यू में आप डालें ये जो कॉलम का हेडर है प्राइस. आप एक्सेल को बता रहे हैं आपने प्राइस जाके सर्च करना है दूसरे टेबल के अंदर. अच्छा, लेकिन प्राइस कहां पे सर्च करना है? प्राइस सर्च करना है इस रो के अंदर, जो कॉलम हेडर्स वाली रो है A11 से लेकर E11 तक. आपने यहां पे जाके क्या करना है, सर्च करना है. लेट मी फिक्स दिस एज वेल. क्या सर्च करना है? प्राइस सर्च करनी है. प्राइस जो ये वैल्यू है ये जाके सर्च करनी है ऊपर वहां पे इस रो के अंदर, और आपने मुझे एग्जैक्ट मैच करके देना है. व्हाट दिस फंक्शन इज गोइंग टू डू इज इट्स गोइंग टू टेल यू द कॉलम नंबर, राइट? बिकॉज आपको देखिए मैच फंक्शन क्या करता है, आपको पोजिशन बताता है. तो प्राइस की पोजिशन क्या होगी इस रो के अंदर? That's 1, 2, 3 position है उस price की. तो उसका मतलब है कि आप column number मिल गया essentially उस table के अंदर से. In fact, E11 की जगह हम यहाँ पे D11 तक कर लेते हैं क्योंकि हमारा original table तो D11 तक था ना, तो हमने D कर दिया उसको. And what happens now is के price का आपको column number भी automatically मिल गया. ठीक है, आई कैन एंटर दिस. मैंने ब्रैकेट क्लोज नहीं किया एक, तो वो भी हो गया. दिस इज द फंक्शन, आई एंटर इट एंड यू सी इट कैलकुलेट्स इट फॉर मी ऑटोमेटिकली. मैंने कॉलम नंबर भी खुद से मैनुअली नहीं इनपुट किया, वो भी मैंने ऑटोमेट कर दिया लाइक दिस. ठीक है, अच्छा. नाउ द प्रॉब्लम इज, in fact let me just try it and see. So yahan pe ye to maine kar liya, this done. Now I can just drag this formula down like this. Okay, so I'm getting an error. Why is this the case? Maine usko drag kiya niche, it was working fine here. Maine fix bhi sahi kiya hai, isko bhi maine fix kar diya hai, isko bhi fix kar diya hai. 828 ko fix karna chahiye mujhe, 828 ko fix karna chahiye mujhe. Anyone? ओके, सो 828 को फिक्स करना चाहिए. उसामा? यस सर, आई गेस करना चाहिए, तभी तो टेलीविजन सर.
उसको टेलीविजन को कैसे कैच करेगा सर वो? नहीं अगर मैं इसको फिक्स कर दूंगा फिर तो वो लैपटॉप पे रहेगा ना, फिक्स करने का तो मतलब ये है कि इसको आप नीचे मूव नहीं करें। ठीक है सर, फिर तो सर फॉर्मूला ठीक है, करना चाहिए सर। फिक्स नहीं करना चाहिए आप, राइट? तो दिस इज फाइन। ओके, ये जो है कॉलम ये भी मैंने फिक्स कर दिया हुआ है, दैट्स आल्सो फाइन। C27 लुकअप वैल्यू यहां पे प्राइस है, शुड आई फिक्स दिस? यस और नो? प्राइस को फिक्स करेंगे हम? वी हैव टू फिक्स प्राइस बिकॉज देखिए हम नीचे वाले फॉर्मूला में ना यही प्रॉब्लम आ रही है। इसको मैं एडिट करके देखता हूँ। देखें पहले यहां पे हम क्या इनपुट कर रहे थे, C27। अब यहाँ पे लुकअप वैल्यू में वो जब हमने फॉर्मूला नीचे ड्रैग किया है तो देखें लुकअप वैल्यू ये भी नीचे ड्रैग होगी साथ में, क्योंकि हमने इसको फिक्स नहीं किया था। तो नीचे ड्रैग किया, अब लुकअप वैल्यू 185 आ रही है यहाँ पे, वो ऊपर वाली वैल्यू को जाके सर्च कर रहा है इन कॉलम हेडर्स में, विच इज नॉट व्हाट वी वांट ऑफ कोर्स। तो आपको प्राइस को भी फिक्स करना पड़ेगा बिकॉज कॉलम हेडर तो सब यहाँ पे लिखा हुआ है ना। जब तो इसको नीचे एक्सटेंड करेंगे, दिस सेल शुड नॉट मूव बिलो, इट्स नॉट मूव डाउनवर्ड, इसको आपको फिक्स करना पड़ेगा। तो इसको मैंने फिक्स कर दिया लाइक दिस। तो प्राइस को नीचे नहीं मूव करना चाहिए साथ साथ, एक्सटेंड करेगा। ठीक है, ओके, सो आई कैन एक्सटेंड इट लाइक दिस, नाउ इट वर्क्स। देखिए इसमें भी वो प्राइस को रेफर करे, यहाँ पे भी लास्ट में भी देखें C27 को ही रेफर करे, एंड दैट्स व्हाट वी वांट। सो ये आपने इसको कंप्लीटली ऑटोमेट कर दिया लाइक दिस। ठीक है, डज दिस मेक सेंस? Anyone who thinks it's getting too complicated, or is it okay? Index match is, you can say, it's one of the more complicated things that we discuss in this course. Maybe it's going to be easier from here on, but yeah. So it's a nested formula. So nested formulas generally are a bit complicated and difficult to understand. You have to really understand ke wo kis tarah se work kar rahe hain, right? So it's always helpful. Agar aapko nahi samajh aa rahi exactly ke acha ye formula kis tarah se chal raha hai, aap evaluate formula. Remember jo maine aapko kal bataya tha, formulas mein jaye, evaluate formula mein you can see step by step ke kis tarah se evaluate kar raha hai excel har step pe एक एक चीज को, और किस तरह से नेस्टेड फॉर्मूला में एक चीज कैलकुलेट होके ऊपर वाले पेरेंट फंक्शन में जा रही है। ठीक है, यू कैन ट्राई टू एक्सपेरिमेंट विद दैट, आई एम गोइंग टू शेयर दिस फाइल, यू कैन ट्राई डूइंग दिस। बट दिस इज वन मोर थिंग दैट आई वांट टू डिस्कस टुडे, कमीशंस वाले एग्जांपल तो वी विल हैव टू वेट फॉर दैट अंटिल टुमारो, अंटिल द नेक्स्ट क्लास, सो उसको तो अभी स्किप करते हैं। But let me show you something pretty cool, and that's going to save even more time. So main slide pe kar deta hu, just for explaining something earlier. So let's say mujhe yahan pe product code bhi chahiye, mujhe yahan price bhi chahiye, I also want let's say cost. Okay, so cost ke liye main kya karta hu, isko format print kar deta hu here as well. Okay, so I need the price, I need the cost as well. ठीक है, तो one way would be कि मैं यहाँ पे यही formula में यहाँ पे ना copy कर देता हूँ, इधर भी paste कर देता हूँ, I can edit it a bit. For example, इसमें मुझे क्या चीज़ edit करनी पड़ेगी, table array तो वही रहेगा, सही है, match मुझे 828 यही match करना है जाके उधर, ठीक है, row number उधर ही जाके सर्च करना है, ठीक है, जीरो भी वही रहेगा, ओनली द कॉलम नंबर इज गोइंग टू चेंज। सो कॉलम नंबर के अंदर अब देखिए C27 को पहले सर्च कर रहा था, दैट वाज प्राइस, इसके बजाय में क्या करना पड़ेगा, इसको कॉस्ट पे लेकर आना पड़ेगा, इसको हमें चेंज करना पड़ेगा, सॉरी
इसकी जगह क्या करेंगे हम something is wrong, इसको यहाँ पे सिर्फ प्राइस की जगह इसको कॉस्ट पे कर दिया एंड नाउ इट वर्क्स. मैं इसको एक्सटेंड कर लेता हूँ, इट वर्क्स फॉर द अदर सेल्स एज वेल. ठीक है, सो मैंने पूरे कॉलम के ऊपर अप्लाई कर दिया. ऑलराइट, नाउ लेट्स से लेट मी ट्राई इट अगेन. Okay, so what can I do here? What I can do is, remember हमने किया था relative referencing. Relative referencing में we do not fix the cell. हमने किया था absolute referencing. Absolute referencing में how we fix the cell. There's another thing that's called mixed referencing. ठीक है, हमने क्या-क्या चीजें पहले discuss की थी, relative, absolute. और एक के अंदर हम फिक्स नहीं करते थे सेल को, एक के अंदर हम फिक्स करते थे. दिस इज अनदर थिंग दैट्स कॉल्ड मिक्स्ड रेफरेंसिंग. मिक्स्ड में क्या कर सकते हैं, हम ये भी तो कर सकते हैं कि हम कॉलम फिक्स करें और रो फिक्स ना करें, रो फिक्स कर दें और कॉलम फिक्स ना करें. तो आप एक चीज को अगर फिक्स कर देना, दैट्स कॉल्ड मिक्स्ड रेफरेंसिंग, कि आप रो और कॉलम में से एक चीज को फिक्स कर दो. ठीक है, लेट्स सी हाउ दैट्स यूजफुल हियर. So let me try this. So यहाँ पे वही function जो है ना मैं paste कर देता हूँ. Okay, I can't paste that. Okay, let me do control C. Okay, just to save time. सारे को मैं delete कर देता हूँ. इसको delete कर देता हूँ. And let me not do any fixing for now. ताकि आप लोगों को बिल्कुल start से बताएं. यहाँ पे मैंने वो फॉर्मूला नहीं टाइप किया हुआ. चलिए मैच इसको करना है, इसको जाके सर्च करना है रोज के अंदर और जीरो मैच टाइप, इसको क्लोज कर दिया एंड दिस वर्क्स. ठीक है, अभी मैंने कोई भी सेल फिक्स नहीं किया यहाँ. राइट, आई जस्ट टेक अ कपल ऑफ मोर मिनट्स. सो इट्स 10:30 ऑलरेडी, बट जस्ट गिव मी 2 मिनट्स. Okay, so first of all, this is the first input, and that's this table. ये पूरा table है, ठीक है? अब इस table में तो मुझे बिल्कुल भी move नहीं करना है, तो completely fixed होना चाहिए, इसको तो बिल्कुल move नहीं करना चाहिए. Okay, so इसको तो मैंने fix कर दिया, F4 press कर, ठीक है? So that's fine. A28 को मैंने कहा था कि मुझे फिक्स नहीं करना. राइट, A28 को मैंने कहा कि मुझे फिक्स नहीं करना. सो व्हाट दैट मींस इज इफ आई वर टू एक्सटेंड इट लाइक दिस, अब ये एरर को इग्नोर करें, वो किसी वजह से आ रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ बाद में. हमने फिक्स नहीं किया बाकी सेल्स, बट लेट्स जस्ट लुक एट दिस कि वो इस तरह मैं नीचे मूव किया, इस तरह मैंने राइट मूव किया. जस्ट लुक एट द फॉर्मूलाज कि वो किस तरह से अपडेट हुए हैं. इन फैक्ट लेट मी शो द फॉर्मूला व्यू लाइक दिस. ओके, देखिए जब मैंने एक्सटेंड किया फॉर्मूला राइट और डाउन, देखिए चेंजेस क्या आ रही हैं. A28 यहां पे क्या हुआ है, A29 बन गया, व्हिच इज व्हाट आई वांट. यस, दैट्स फाइन. लेकिन लेट्स से अगर मैं इसी फॉर्मूला को राइट साइड पे एक्सटेंड करूं, तो A28 की बजाय यहां पे क्या लिखा हुआ है, B28. तो A28 यहां पे राइट पे मूव कर गया, व्हिच इज नॉट व्हाट आई वांट. तो नीचे तो मूव करना चाहिए इस सेल को, अगर मैं नीचे ड्रैग करता हूं, नीचे तो मूव करना चाहिए,
However, it should not be moving towards the right. Right, right. क्योंकि लैपटॉप इस रो के अंदर जब मैं यहाँ पे वैल्यू डालूंगा वो लैपटॉप ही रहनी चाहिए. तो essentially what I want is कि मेरी रो तो फिक्स नहीं हो, क्योंकि रोज में मूव करना चाहता हूँ ऊपर नीचे, लेकिन कॉलम जो है दैट्स कॉलम ए मेरा फिक्स हो जाए. ठीक है, उसका मतलब रिमेम्बर जब फिक्स करते थे, F4 प्रेस करते हैं तो क्या आता है, मैंने आपको बताया था $2 signs. So $1 sign is before the column number, the other $1 sign is before the row number. इसका मतलब है कि आपने दोनों फिक्स कर दिए. ठीक है, अगर आप एक दफा और F4 प्रेस करें ना, या आप मैनुअली बेसिक उसको एडिट कर लें, अब देखें एक डॉलर साइन रह जाता है सर. इसका क्या मतलब है, ये सिर्फ रो से पहले आ रहा है, इसका मतलब है यू हैव फिक्स्ड द रो इन दिस केस, और कॉलम चेंज हो सकता है, उसके पीछे डॉलर साइन नहीं है. अगर आप एक दफा और F4 प्रेस करें आपको वो तीसरी ऑप्शन देगा, एंड दैट इज यू कैन फिक्स द कॉलम एंड कीप द रोज नॉट फिक्स्ड. ठीक है, कॉलम फिक्स कर दिया और रोज फिक्स नहीं की, दैट्स द अदर ऑप्शन. बट ऑफ कोर्स डिफॉल्ट ऑप्शन है इसके कोई भी आप फिक्स नहीं करें. आपके पास चार ऑप्शंस होती हैं, कि आप कुछ भी फिक्स नहीं करें, यू फिक्स बोथ ऑफ देम, यू फिक्स ओनली द रो, यू फिक्स ओनली द कॉलम. ठीक है, इस केस के अंदर व्हाट आई वांट इज कि नीचे तो मूव करे, दैट मींस माय रो शुड नॉट बी फिक्स्ड, रो कैन चेंज. हाउएवर माय कॉलम शुड बी फिक्स्ड, तो मैं ये वाला केस यूज करता हूं, यहां पर सिर्फ कॉलम से पीछे डॉलर साइन हो. अब इसको खुद से टाइप इन भी कर सकते हैं, दैट्स आल्सो फाइन. आप F4 के बजाय आप इसको टाइप भी कर सकते हैं. तो कॉलम फिक्स कर दिया मैंने, राइट. नाउ इफ आई वर टू ड्रैग दिस थिंग towards right and down, यहाँ पे right पे extend किया और इसी तरह मैंने down extend किया. देखिए नीचे जब move करे 828 is moving to 829, which is fine. But अगर मैं horizontally move करता हूँ 828 is staying 828 because मैंने उसका column fix कर दिया. All right? अच्छा. Let's move to the next. Cells, so it's B11 to B15. Okay, let me find out where this is. My B11, yes, B11 to B15. ये वाला कॉलम है. तो ये तो मुझे फिक्स करना है पूरा. ये तो मुझे आगे पीछे नहीं मूव करना बिल्कुल भी. क्योंकि हमेशा मुझे सर्च जो करना है वो प्रोडक्ट नेम को ही जाके सर्च करना है इस टेबल के अंदर. तो वो मैं पूरा फिक्स कर देता हूँ लाइक दिस. ठीक है, जीरो एग्जैक्ट मैच, वी कैन स्टेट लाइक दिस. B27. Product code. B27 is product code. Right? ये अब आपके पास lookup value है. Okay. Let me extend this formula below and see what happens. इस formula को नीचे extend करता हूं और मैं right पे extend करता हूं. We're looking at both options here. So let me decrease the size if I can, or do something else. Yeah. Okay. So I hope it's visible now. Yeah. Achha. Ab dekhi, jab maine isko niche extend kiya, look at this B27 niche move karke B28 pe chala gaya. Dekhi, product code pehle refer kar raha tha. पहले ये सेल प्रोडक्ट कोड को रेफर कर रहा था, नीचे मूव किया तो ये तो प्रोडक्ट कोड वाला सेल नीचे मूव कर गया, which is not what we want. जाके मुझे प्रोडक्ट कोड सर्च करना है, मुझे ये वाला सेल तो नहीं सर्च करना. तो मुझे क्या करना पड़ेगा, रो जो है मूव नहीं करनी चाहिए, नीचे ऊपर नीचे मूव नहीं कर सकता ये प्रोडक्ट कोड, राइट. सो आई हैव टू फिक्स द रो. ओके, अच्छा मैंने रो फिक्स कर दी. लेट मी ट्राई टू एक्सटेंड इट अगेन. सो इट वर्क्स नाउ. ऊपर B27 को रेफर किया था, नीचे भी B27 को रेफर कर रहा है, व्हिच इज एग्जैक्टली व्हाट आई वांट. लेकिन अगर मैं राइट पे एक्सटेंड करता हूँ इस फॉर्मूला को लाइक दिस, राइट पे एक्सटेंड करता हूँ, B27 की बजाय यहां पे क्या आ गया, C27. तो ये कॉलम जो है वो मूव कर रहा है,
कॉलम मूव कर रहे हैं. इनफैक्ट लेट मी शो यू द अदर थिंग. अगर मैं इसको फिक्स कर देता हूँ लाइक दिस, इसको फिक्स कर देता हूँ लाइक दिस एंड देन आई एक्सटेंड इट बिलो एंड आई एक्सटेंड इट राइट, तो देखिए नीचे ऊपर नीचे यहाँ पे तो इट्स वर्किंग फाइन बिकॉज B27 फिक्स कर दिया था ऊपर, तो ये नीचे मूव किया तो वो वहीं पर रहा, दैट्स टोटली फाइन. जब मैंने इसको राइट एक्सटेंड किया तो अब यहाँ पे भी इट्स स्टिल रेफरिंग टू दिस प्रोडक्ट कोड हियर, जबकि यहाँ पे मुझे प्राइस को रेफर करना चाहिए. तो एसेंशियली आई वॉन्ट द कॉलम टू बी एबल टू चेंज बट द रो शुड रिमेन फिक्स्ड. तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, कॉलम से पहले डॉलर साइन नहीं डालूंगा और रो से पहले डालूंगा, तो ये मेरा फिक्स हो गया लाइक दिस. देन आई कैन एक्सटेंड दिस, इट वर्क्स द वे आई वॉन्ट इट टू वर्क. कि नीचे मूव करते हुए इट स्टेज द सेम, राइट पे मूव करते हुए इट चेंजेस टू वट एवर सेल इज टू वर्ड्स द राइट हेयर. ठीक है, उसके बाद क्या था, A11 टू D11, वो तो पूरा ऊपर वो टेबल का टेबल की रेंज है, पूरे टेबल की, दैट कैन रिमेन फिक्स, वो पूरे को फिक्स कर देते हैं हम. नाउ इट्स फाइन. ठीक है, तो ये मैंने अप्लाई कर दिया इस रो के ऊपर ये फॉर्मूला लाइक दिस. ठीक है, टेकिंग केयर ऑफ द रेफरेंसिंग, कहां पे मुझे कौन सी चीज फिक्स करनी है. Right, this is what I have in this cell. And now see how useful this is. मैंने सिर्फ यहाँ पे एक cell के अंदर input किया, and because of the way I have done this referencing, I can go to the bottom right here, और मैं इसको पूरे table के ऊपर, मैं right side पे भी extend कर सकता हूँ, और मैं इसको नीचे भी extend कर सकता हूँ. And everything is done automatically. Right side पे भी वो move करता गया तो उसने सब कुछ उस तरह उसी तरह accordingly move कर लिया कि product code price पे चला गया, price cost पे चला गया. नीचे move करते गया तो वो भी ये चीज move करती रही ऊपर नीचे, और names move नहीं किए. So mixed referencing use करके what we did is कि हमने सिर्फ एक cell में formula type किया. लेट से इसमें हमारे पास 10 कॉलम्स होते, हंड्रेड्स ऑफ रोज होती, हम सिर्फ इस एक में टाइप करते एंड एवरीथिंग एल्स वी कुड डू ऑटोमेटिकली. हमें ये कॉलम में भी बार बार फॉर्मूला टाइप नहीं करना पड़ता, ये भी ऑटोमेटिकली हो गया जस्ट बाय यूजिंग दिस रेफरेंसिंग इंटेलिजेंटली. राइट, I hope it makes sense. We're going to end here. I'm sorry for taking 10 more minutes today, but I thought it would not be a good idea to stop at that point because it flow bana hua tha. So I just wanted to complete that point. So we stop here. That's all we had to discuss for today. Let me know if you have any issues with whatever we have studied today, especially in the last thing here. So I'm going to be here for, let's say 10-15 more minutes if you have any questions. So let me know. So should I show these forms, this formula to you so I can edit this? Like aapke nazar aa jaye formula. Referencing this tarah se kiya, so I have this visible to you. So let me know if you have any questions. If anybody wants to leave, if they're done with it, they're free to leave. But if you have questions, you are welcome to stay back and ask. For any clarification that you need. Yes. Anyone, any issues, any problems? Okay, there's one thing I'm actually suspecting, and that is that a lot of you are not really following as in replicating what I'm doing here. And that's not a very good idea. It's not good for learning because aapko jab tak ye khud ye karenge nahi saath saath,
you'll not be able to do this on your own. And when you do it on your own, you should have some, you should end up having some sort of issues. So you should make sure that you ask those questions. That's the whole point of this session. Otherwise, though, you know, there are YouTube tutorials available for everything. There's, you know, everything is available online. So there's no point of really, you know, enrolling in this course if you're just, if it's just going to be one-way communication. It's supposed to be interactive. Ki aap khud se try karein cheezein. You run into some problems, you ask them, and that's how the concepts are cleared more. So make sure you are replicating what we're doing on your own end as well. Aap khud se isko attempt bhi kar rahe ho. Okay? Otherwise, abhi to aapko samajh aa raha hoga, but aap jab khud karne baithenge, to you might run into issues. So make sure you are doing it on your own as well. Okay, so how do you fix column and row in cost? So dekhiye, maine sirf yahan pe formula type in kiya tha. I did not type anything else after this. Maine sab kuch baad mein extend kiya sir. Theek hai? To maybe Aisha, maybe I don't understand your question correctly. So it's better to just unmute yourself and ask directly. So Aisha, what you've written there is not clear. So maybe up unmute karke, if you can ask verbally, it might be better. Sir, actually the problem is in this A28 where you have fixed A, but on the other side you have fixed 27. So sir, ye difference kyun aa raha hai? Aur cost mein wo kaise khud usko change karega? A28 mein aur B27 mein, this is what you mean? Ji. Okay, so that's what I was referring to. Dekhiye, aapke paas, remember jab hum fix karte the na, you've got two dollar signs here. So ek dollar sign aapka column number se pehle, column letter se pehle, aur ek dollar sign aapka row number se pehle. In dollar signs ka matlab kya hai, ye wala jo dollar sign hai, it's fixing the column. Ek column aap right move nahi kar sakte, column change nahi hoga, column iska a hi rahega. Aur ye wala dollar sign ensure kar raha hai ki iski row bhi 11 hi rahegi, row 11 se move nahi kar sakti hai upar niche. ठीक है, दैट्स व्हाट दीस डॉलर साइंस मीन. मैंने वो कहा, एक और चीज होती है, दैट्स कॉल्ड मिक्स्ड रेफरेंसिंग. उसका उसमें बेसिकली होता ये है, यू कैन डू दिस एज वेल, कि आप सिर्फ कॉलम और रोज में से एक को फिक्स कर दें, एक को ना करें. दैट्स ऑल्सो पॉसिबल एंड दैट्स वेरी यूजफुल इन सम सिनेरियोस. फॉर एग्जाम्पल दिस वन, हम A28 में देखें. अब हमने यहाँ पे फॉर्मूला इनपुट किया है, अब देखिए जब हम फॉर्मूला को नीचे एक्सटेंड करें इस सेल के अंदर, फॉर एग्जांपल केबी वाले सेल के अंदर, तो लैपटॉप को तो नहीं रेफर करना चाहिए ना यहाँ पे. इस सेल के अंदर मुझे कीबोर्ड को रेफर करना चाहिए. दैट मींस कि लैपटॉप को, ये वाला सेल जो A28 है, जब मैं इसको नीचे ड्रैग करूं, दिस सेल शुड ऑल्सो बी मूविंग डाउन. दैट मीन्स इसकी रो चेंज होनी चाहिए, रो नंबर चेंज होना चाहिए. सो दैट्स वाई वी कैन नॉट फिक्स द रो. सो इसलिए हमारे पास 28 से पहले डॉलर साइन नहीं है. हम रो को फिक्स नहीं कर रहे, लेकिन हम राइट साइड पे मूव करते हैं इस फॉर्मूला को. फॉर एग्जांपल कॉस्ट तक, अभी मैंने फॉर्मूला कहां पे इनपुट किया हुआ है, प्रोडक्ट कोड के अंदर. अगर मैं इसको राइट साइड पे एक्सटेंड करूं ऑन प्राइस, अगर मैं कुछ भी फिक्स नहीं करता, अगर मेरा कॉलम फिक्स नहीं होता, तो ये लैपटॉप वाला सेल जो मैंने यहाँ पे डाला था, वो यहाँ पे राइट मूव कर जाएगा. लेकिन यहाँ पे लुकअप वैल्यू तो लैपटॉप ही रहनी चाहिए ना, वो तो मूव नहीं करना चाहिए राइट पे. That's why column has to be fixed. कि column उसका A ही रहे, वो B नहीं हो. So, इसलिए उससे पहले मैंने यहाँ पे dollar sign डाला. ठीक है? Now let's come to this case. C27. In fact, यहाँ पे मैंने formula actually typing किया था. B27 क्या है? Product code. ठीक है?
अब देखिए प्रोडक्ट कोड जब हम नीचे मूव करेंगे यहाँ पे तो प्रोडक्ट कोड तो वही उसी सेल को रेफर करना चाहिए ना. फिर भी अब मैं यहाँ पे नीचे कीबोर्ड वाले सेल पे मूव कर जाऊं तो B27 should still remain B27. That means इसको ऊपर नीचे मूव नहीं करना चाहिए सेल को, इस प्रोडक्ट कोड वाले सेल को. That's why we are fixing the row number here. So row number से पहले हमने डॉलर साइन डाल दिया यहाँ पे कि रो चेंज नहीं होनी चाहिए. ठीक है. However, जब हम इसी फॉर्मूला को राइट साइड पर ड्रैग करें तो ये प्रोडक्ट कोड की बजाय देखें प्राइस पे आ जाना चाहिए उसको. वो प्रोडक्ट कोड ही नहीं रहना चाहिए, वो राइट साइड पे मूव करें तो प्रोडक्ट कोड की बजाय ये प्राइस हो जाना चाहिए. दैट मींस कॉलम्स जो है इस केस के अंदर मूव होने चाहिए. सो दैट्स व्हाई वी कैन नॉट फिक्स द कॉलम बी से पहले डॉलर साइन, इसलिए हम नहीं लगेंगे. So that's why we have it like this, कि यहाँ पे हम रो फिक्स कर रहे हैं और यहाँ पे हम कॉलम फिक्स कर रहे हैं, because that's the behavior that we want from this formula. जब हम इसको extend करें, सिर्फ यहाँ पे लग के हम नीचे और साइड पे extend करें तो वो automatically जो चीजें मूव नहीं करनी चाहिए वो मूव नहीं करें, जो चीज मूव करनी चाहिए वो करें, और हमें वो फॉर्मूलाज बार बार टाइप इन नहीं करने पड़े, सिर्फ एक जगह टाइप करके we can extend it to everything. All right, Aisha, does that make it clear? Sir, kindly आप cost पे लिखेंगे formula को sir. Sama, sorry, could you repeat that? Sir, cost पे formula can I see? I said, please hover your mouse to the cost section. Cost. Okay. Sir, हमने इधर तो changing नहीं की. हमने product code के लिए changing किया और हमने price के लिए changing किया हमारे उसमें formulas में. Sir, हमने cost के लिए change नहीं किया, लेकिन हमारा जो cost आ रही है वो मतलब एग्जैक्ट आ रही है. यस सर, ये कोई मतलब ये कैसे आ रही है, मतलब हमने कुछ कोर्स के लिए तो हमने फॉर्मूला चेंज ही नहीं किया. वे देखे ना, पहले वो प्रोडक्ट कोड को सर्च करता था वहां पे जाके कि प्रोडक्ट कोड कौन से कॉलम के अंदर आ रहा है. अब यहाँ पे क्योंकि मैंने रेफरेंसिंग इस तरह की है कि जब मैं राइट पे मूव करता हूँ तब देखे मैच फंक्शन में क्या कर रहा है, अब ये कॉस्ट को जाके सर्च कर रहे हैं उधर. प्रोडक्ट कोड की बजाय कॉस्ट को जाके सर्च करता है वहां पे, और कॉस्ट का कॉलम नंबर जो उसको मिलता है रिजल्ट वो यहाँ पे इनपुट कर देता है. ओके, सो दैट्स व्हाई इट्स बीइंग डन ऑटोमेटिकली. ओके सर, क्योंकि हमने इसमें जो है वो कॉलम को अलाउ नहीं फिक्स नहीं किया हुआ, रो को फिक्स किया हुआ है, तो वो जब ऑटोमेटिकली कॉस्ट में उसको कन्वर्ट करता है तो वो उसको नेक्स्ट कॉलम में ले जाता है, नेक्स्ट रो में. एग्जैक्टली. आपको सिर्फ एक दफा टाइप करना पड़ा एंड यू कैन एक्सटेंड इट लाइक दिस. ओके, एनीवन एल्स? सर मैं पहले 15 मिनट्स थोड़ा एब्सेंट था तो उसके लिए क्वेश्चन है. सर, जो VLOOKUP फंक्शन है, VLOOKUP फंक्शन, सर ये आइडेंटिफाई करने के लिए जैसे कि इसमें हमारा सेम एक कॉलम होना जरूरी है, मतलब VLOOKUP फंक्शन तभी यूज होगा जब हमारा दोनों टेबल्स के अंदर एक कोई सा भी एक कॉलम जो है वो उसका आइडेंटिटी कॉलम होगा सर. एग्जैक्टली. सो इंडेक्स मैच भी आप तभी यूज कर सकते. देखिए, आपने किसी और कॉलम से कोई इन्फॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करनी है तो ऑफ कोर्स यू नीड टू हैव सम कॉलम जो दोनों के अंदर सेम हो, अदरवाइज आप मैच कैसे करेंगे? अदरवाइज तो आप दोनों को कोई तरीका ही नहीं आपके पास कि कौन सी इन्फॉर्मेशन किससे रिलेट करती है. तो वो तो आपके लिए जरूरी है कि देयर हैज टू बी वन कॉलम एटलीस्ट दैट्स यूनिक एंड दैट्स द सेम इन बोथ द टेबल्स. आपके अंदर कोई कॉमन कॉलम होना चाहिए, अदरवाइज यू कैन नॉट डू आइदर VLOOKUP और नाइदर VLOOKUP नॉर इंडेक्स मैच, फिर आप कुछ नहीं कर सकते. Okay, sir. So it's same like match database. करने का कोई तरीका नहीं है.
डेटाबेस में भी सर हमारे पास जो मतलब मैं थोड़ा सा मेरा बैकग्राउंड उस तरह है तो मैं उसको थोड़ा सा नॉलेज मिलाने के लिए कोशिश कर रहा हूं ठीक है सर थैंक यू सो डेटाबेस में बेसिकली जो आपकी प्राइमरी की होती है दैट्स व्हाट वी आर रेफरिंग टू यस यस सो इट हैज सो यू नीड टू हैव दैट की द सेम इन की देयर अवेलेबल इन बोथ द टेबल्स दैट्स व्हाट इज रिक्वायर्ड एब्सोल्युटली सर फाइन सर